មកពីណា <criter Elegannocco indimibrado> फूड ऐसी होती है जो काफ़ी फेमस और स्वाद ऐसी कि एक बार खा लेने पर उसकी स्वाद भुलाया नहीं जा सकता जैसे कि चाट गोलगप्पा उन्हीं में से एक शिमला का प्रसिद्ध फूड कुरकेज है जो कि लोग इसे दूसरे स्टेट से भी खाने आते हैं और लोग काफ़ी पसंद करते हैं तो चलिए घर बैठे शिमला तो घुमा दिया अब रेसिपी शुरू करते हैं तो आज मैं आप सभी को कुरकेज बनाना सिखाऊंगी शिमला का बहुत ही प्रसिद्ध है इसके लिए कुछ सब्जियों का इस्तेमाल करेंगे और कुछ अलग तरीके से आटा गूंदेंगे यानी डो तैयार करेंगे और कुछ अलग तरीके से डीप फ्राई करेंगे और कुछ स्पेशल मसालों के साथ इसे खाएंगे और सॉस के साथ तो हेलो एवरीवन मेरे चैनल पे आप लोगों का बेहद स्वागत है और अगर आप हमारे चैनल पर बिल्कुल नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का घंटी बजा दें ताकि सबसे पहले हमारा वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे तो एक बर्तन में मैंने दो बड़े चम्मच मैदा लिया है और इसे पानी की सहायता से अच्छी तरह से गूंद लेंगे तो नॉर्मल आटा जिस तरह से आप गूंदते हैं उस तरह से गूंद लें आटे का इस्तेमाल अगर आप इसकी जगह पे करना चाहते हैं तो कर सकते हैं पर टेस्ट में थोड़ा अंतर आ जाएगा मैं बिल्कुल परफेक्ट मार्केट जैसा बनाना सिखा रही हूँ इसीलिए मैं मैदे का ही इस्तेमाल कर रही हूँ और इसे दो घंटे के लिए छोड़ देंगे ढककर दो घंटे बाद आप देख सकते हैं ये इस तरह से दिखेगा आपको और अब इसे धो लेना है पानी से तो तीन से चार बार इसे नॉर्मल पानी से धो लेंगे तो किस तरह से धोना चाहिए आप इस तरह देखें बिल्कुल आराम आराम से इसे धोना है और अब इसे अच्छी तरह से निचोड़ लेंगे इसका पानी और दूसरे पानी से अब धोएंगे तो इसी तरह से तीन से चार बार इसे अच्छी तरह से धो लेना है आटे को यानी कि मैदा को जब इसे पानी में धोते हैं तो मैदे का जो मात्रा है वो कम हो जाता है तो आप जब भी मैदा को गूंदें तो थोड़ा ज्यादा मात्रा में गूंदें क्योंकि धोने के बाद ये कम हो जाएगा तो इस बात का आपको ख्याल रखना है तो टोटल मैं इसे तीन बार धोने वाली हूँ और अब अव... लगभग एक कटोरी मैंने मोजरेला चीज लिया है और इसे अच्छी तरह से मिक्सी जार में क्रश कर लिया यहाँ पे मैंने आधा कटोरी कद्दूकस किया हुआ गाजर आधा कटोरी कद्दूकस किया हुआ चुकंदर और आधा कटोरी कद्दूकस किया हुआ उबला हुआ आलू और आधा कटोरी चॉप किया हुआ छोटा छोटा टुकड़ा किया हुआ शिमला मिर्च और प्याज लिया है और साथ में फूल गोभी लिया है कुरकेज बंद गोभी में बनाया जाता है फूल गोभी का इस्तेमाल नहीं किया जाता है पर मैंने यहाँ पे बंद गोभी की जगह पे फूल गोभी का इस्तेमाल किया है तो आप इस बात का ख्याल रखें आप बंद गोभी में ही बनाएं और सभी सब्जियों को धुले हुए मैदा में अब डाल देंगे और साथ में क्रश किया हुआ मोजरेला चीज़ भी डाल देंगे और आप अपने मात्रा अनुसार यहाँ पे चिली फ्लेक्स डालें और स्वाद अनुसार नमक डालें और साथ में मैं यहाँ पे एक बड़ा चम्मच इटालियन सीजनिंग डाल रही हूँ काफ़ी ज़रूरी है डालना इटालियन सीजनिंग ये रहा इटालियन सीजनिंग तो इस तरह से आपको लिखा दिखेगा और अब इसे अच्छी तरह से दबाते हुए इसे डो तैयार करेंगे सबको मिला देंगे अच्छी तरह से काफ़ी अच्छी तरह से मिलाएं इसका मिलाते हुए बिल्कुल पेस्ट जैसा तैयार कर लेना है तो इसे अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर दिया है मिला दिया है जब मैदा को धो लेते हैं गूंदने के बाद तो इसका टेक्स्चर एक अलग ही तरीके का हो जाता है और वो तेल में जाकर बड़ा अच्छा क्रिस्पी सा बनता है गूंद लेने के बाद आधे घंटे के लिए इसे ढककर छोड़ देंगे और आधे घंटे बाद आप देख सकते हैं इस तरह से ये बन चुका है और अब इसे गोल गोल इसका डो तैयार करेंगे बिल्कुल थोड़ा थोड़ा लेंगे बराबर बराबर मात्रा में ले लेना है आपको बराबर मात्राओं में बांट तो लिया है और अब फिंगर पे हथेली पर थोड़ा तेल लेना है और अच्छी तरह से तेल को रब कर लेना है हाथों में और इस तरह से थोड़ा थोड़ा डो लेंगे और लंबा सा सेप इसका बनाते जाएंगे तो आपको ये थोड़ा सा लूज जैसा दिखेगा कोई दिक्कत नहीं है ये थोड़ा लूज ही होता है पर तेल में जब ये डीप फ्राई करते हैं इसका तो काफ़ी परफेक्ट बनता है तो यहाँ पे अगर आपके पास ब्रेड क्रम है तो ब्रेड क्रम लें और ब्रेड क्रम अगर नहीं है तो आप अरा रोट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं तो मैं एक ब्रेड क्रम में बनाकर आपको दिखा रही हूँ तो इस तरह से आपको रोल घुमाते हुए करते जाना है और इसे हथेली पर बिल्कुल पतला लंबा खींचते जाना है आपको इस तरह से आप करें देख लें अच्छी तरह से जितना पतला हो सके उतना आप करें क्योंकि ये तेल में जाने के बाद फूलता है तो ये काफ़ी बड़ा साइज हो जाता है इसलिए इसे पतला बनाना होता है तो इसी तरह से इसे ब्रेड क्रम की सहायता से इसे लंबा लंबा साइज देते जाएंगे और अब मैं आपको अरा रोट यानी कि कॉर्नफ्लोर में बनाकर दिखाती हूँ बनाने का तरीका बिल्कुल ब्रेड क्रम जैसा ही रहेगा जैसे ब्रेड क्रम में बनाया है उस तरह से कॉर्नफ्लोर में भी बनाएंगे इसी तरह से सभी को मैंने अच्छी तरह से ब्रेड क्रम और अरा रोट में कोट कर लिया है और साइज इसका आप देख सकते हैं इस तरह से बिल्कुल मार्केट जैसा बनाया है मैंने और अब इसे दो बार तलेंगे डीप फ्राई करेंगे दो बार तो तेल को यहाँ पे अच्छी तरह से मैंने गर्म कर लिया है और रिफ़ाइंड ऑयल का मैंने प्रयोग किया है और ये रिफाइंड ऑयल में ही बनाया जाता है तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा मात्रा लेते हुए जैसे सात से आठ आपको पीस लेना है और बिल्कुल मीडियम आंच पे आपको पकाना है इसे यानी तल लेना है ये बिल्कुल हो चुका है अभी से निकाल लेंगे और ठंडा कर लेंगे और इसी तरह से सभी को तल लेंगे इसे एक बार मैंने तल लिया है और ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है तो अभी से दूसरी बार तलेंगे अच्छी तरह से इसे और सेकंड बार में भी तलें तो मीडियम आँच करके ही तलें दो बार इसलिए तलते हैं ताकि क्रिस्पी सा बना रहे अगर आप सिर्फ़ एक बार तलते हैं तो वो जो क्रिस्पी सा जो आता है टेक्सचर वो आपका नहीं आ पाएगा मार्केट जैसा तो इसे डीप फ्राई डबल करते हैं तो आप भी जब भी बनाएं डबल डीप फ्राई ही करें चलिए तो ये भी डबल डिप हो चुका है और अब इसे निकाल लेते हैं और इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे बिल्कुल गर्मा गर्म ही सर्व करें और बिल्कुल खाते समय आप चाट मसाले का छिड़काव करें ऊपर से और ये रहा कटा हुआ प्याज और साथ में मियोनी और शेजवान सॉस आप चाहें तो टोमेटो सॉस के साथ भी खा सकते हैं तो चलिए अब शिमला का फूड का मज़ा अब घर पर आप ले सकते हैं इस तरह से बना कर खा कर तो मेरी यह रेसिपी आप सबको कैसी लगी ज़रूर बताएं वीडियो पसंद आए तो लाइक करें सब्सक्राइब करें थैंक यू